ये दिखने में तो देखो आपको नहीं पता चल, सिलेंसर यूँ लगा हुआ होता है गाड़ी के ऊपर, इस तरह लगा हुआ होगा तो आपको नहीं पता चलेगा कि क्या है। सिलेंसर बिल्कुल इसी तरह हम बाइक के ऊपर लगा हुआ होता है, तो आपको नहीं पता चलता कि क्या है क्या नहीं। जब आप इसको उतारेंगे तो आपको पता चलेगा भाई ये सिलेंसर लगा हुआ है। तो ये चीज़ है, आपको आवाज़ से और नीचे हाथ लगाने से पता तो चल जाएगा, लेकिन इसमें कार्बन आया हुआ होता है। और आप अगर ये ना भी हो तो गाड़ी में कार्बन आ जाता है, उसकी वजह से गाड़ी घूमती है और क्या बोलते हैं मिसिंग का शिकार होती है। तो आप इसका अगर इस तरह हो जाए तो आप पेट्रोल ले लें और उसमें उस बैटरी का तेज़ाब ले लें और इससे आप उसको वॉश कर लें। अब यहाँ से ये देख रहे हैं इस हॉल में रखेंगे और इस तरफ दूसरे हॉल पे हाथ रख के इसको अच्छी तरीके से हिलाएंगे तो इसमें आपका कार्बन निकल जाएगा। 2 से 3 दफ़ा इस तरह करेंगे तो आपका सिलेंसर वॉश हो जाएगा और आप उसको लगाएंगे तो आपका साउंड भी अच्छा हो जाएगा और गाड़ी खुल के चलेगी।